आपको थायराइड के लिए कुछ अभ्यास बता रहा हूँ, जिसे कहते हैं सिंहासन। शेर और शेरनी की तरह आवाज निकाले, करिए 10 बार इसको। जीभ बाहर निकालिए और अपने आंखों को देखते हुए ये गजब आवाज आ रहा है, लग रहा है कि शेर सब बुढ़ा गया है, उस टाइप का हो रहा है। आप लोग ना अपने को हमेशा युवा समझिए, कभी वृद्धावस्था मत मानिए, ठीक है। करिए सर, देखिए तो, गड़गड़ाइए, देखिए, इससे आपका थायराइड कंट्रोल में हो जाएगा। साथ ही साथ आपके टॉन्सिलाइटिस के लिए, टॉन्सिल के लिए, गले के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। ये सर कौन स्टाइल सर दे रहे हैं सर? हाँ, अगला अभ्यास करेंगे हम लोग, थोड़ा ऐसे गले का वाइब्रेशन देते हुए। ये गले को वाइब्रेट करने के लिए बहुत अच्छा है। इसे ना जिनका गला मोटा हो जाता है, गला पर भी ना चर्बी चढ़ जाता है, उस गले को भी पतला कर देता है। काफ़ी अच्छा अभ्यास है गले के लिए। अब इसके बाद थोड़ा मुस्कुराइए।